अच्छा जी, अभी मेरा ख्याल है कि आप भी जाके ये सहन की पूरी कोशिश कर रहे हैं। हेलो सर। अच्छा, मैं तुम्हारे सामने 1 मिनट रुको जरा, तुम्हें बोलने का पूरा मौका दिया जाएगा। अच्छा, परफॉर्म करता है, कौन बुरा परफॉर्म करता है, एक आपने पार्टिसिपेट करना, दैट्स गुड। और ये जोर से ऐसे उछालना नहीं है, ये काइंडली इस चीज का ध्यान रखना। बेटा की तरह तो ये आगे मूव करते हैं, जहां पर रुक जाएगा उसको परफॉर्म करना पड़ेगा, पर्ची यहां से उसको मैं निकाल दूंगा। अच्छा जी, अच्छा म्यूजिक ऑन भाई। बहुत सारे जो पार्ट 1 का पार्ट 2 के स्टूडेंट को नहीं पता। अच्छा, एक ये ऑप्शन है और दूसरी ये बॉल है मेरे पास। गाना गाना ये इसमें जो भी निकला है। अच्छा चले ठीक है, माइक इधर दे दे भाई। हो गया स्टॉप है। ये है मैं ओपन कर रहा, जो कुछ यहाँ से निकलेगा तो मैं परफॉर्म करना पड़ेगा। अच्छा सर ये था सर, उसको पगड़ी उतारनी पड़नी है। नहीं कोई बात नहीं। अच्छा अच्छा इस वक्त है ना आपने डांस करना है लेकिन ब्राइडल ड्रेस में। ये ब्राइडल ड्रेस में डांस करना है तैयार हो गया था। हाँ तैयार हो गया भाई। इसके साथ पकड़ो बैठे हुए उनको भी मौका दें।
अच्छा क्या आता है आपको वो बताइए इसका आपके पास ऑप्शन में दे रहा हूँ आपको। अच्छा पट्टों के अंदर कुछ भी सुना दें हमें गाना काट दे नहीं 2,000 years later.何？お前はもう死んでいる。अच्छा जी कोई गाना लगाना उसके ऊपर डांस करेगा ये वालेकुम सलाम। सबसे पहले अपना मुखड़ा दिखाओ। नजर आ रहे हैं ऐसे ही है। के पीछे लाइट मैं डांस तो करूंगा लेकिन इकबाल साहब को मेरा साथ देना वो कह रहा मुंह दिखाई लगेगी। ओ भाई मुंह दिखाई दो और ये उठाओ यार, घूंघट उठा दो। हाय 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 नहीं सर मेरी बात तो सुनाए ना आपको पता है कि पिछले दिन एक औरत को वीडियो वायरल हुई थी लड़की बना हुआ है कोई ऐसा इशू नहीं जा रहा सॉरी नो सर नो सर सर आपने सिर्फ साथ खड़े होना। अच्छा इसके साथ करेगा मैं छीन लाऊं उससे सर
ओए दुपट्टा लल्ला प्लीज कंटिन्यू करें, म्यूजिक ऑन करें। इस वक्त जो है ना आपके भी डांस आगे क्या करें? डांस कर देंगे? डांस करवा देंगे, गाना लगा देंगे, लेकिन ये करना आपके गाँव में लगाइएगा। अच्छा जी, ये टास्क पूरा कर लिया।
साहब ने आ जाओ कि पर्ची कोई भी निकले आपको परफॉर्म करना पड़ेगा। अब रेड ड्रेस और कोई नहीं, आपको जिसमें टेंशन है। अच्छा क्या करेंगे पहले बताइए। सॉन्ग सुनाने लगे इमरान चदर। ला लो वो इधर लाइट पे सामने उठो। हाँ सच इधर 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 लाओ, इधर भी पैनी है। इधर लाओ इधर लाओ इधर लाओ। इधर कैमरामैन अच्छी तरह फोकस। ओए उधर लाइट सामने पैनी, इधर ले जीनी कैमरामैन। मुझे मेरी नानी को याद आ गई है। आगे हो गया। अच्छा म्यूजिक अच्छा जी। अच्छा मैं रिपीट कर देता हूँ। खैर ये तुम्हारी अम्मी जान है, तुमने बनाने की गलती करी है। कैसे बनाओगे? ये माइक लो। चुक दे फटे। अच्छा जी। ऐसा थोड़ा नजर पै गया। अच्छा नहीं ये रात नहीं हो गया। अच्छा मेरी बात सुनाई कि ये जो है ना, इसने अपनी अम्मी को मनाना है किसी लड़की के लिए, तो एक अम्मी चाहिए इसकी अम्मी चाहिए कौन कर सकती है? रुके। अच्छा कौन ये इसकी अम्मी है और इसको मनाना है। अच्छा मैं रिपीट कर देता हूँ। ये तुम्हारी अम्मी जान है, तुमने मनाना है किसी लड़की के लिए। अब कैसे मनाओगे? चलो शुरू हो जाओ। अगर अबू चाहिए अच्छा चलो बताओ ये माइक लेना वो सर्दियों वाले बैग वीडियो बना ठीक है सर, आ जाएगी आपको। अच्छा जी परफॉर्मेंस देखें। वालेकुम मम्मी जी। जब वापस आएगा ना अच्छा करो। काफी दिनों से अपना नाम बना बोल मैं एक लब नहीं तुम आप नहीं किया तू अपने प्यो तो नहीं।
ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਹਿੰਦੇ ਕੋਈ ਅੱਛੀ ਗੁੱਡੀ ਲੈ ਕੇ ਆਏਗਾ ਤੇ ਮੈਂ ਘਰ ਮੇਰੇ ਵਰਗੀ ਲੱਭ ਤੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨੂੰ ਲੱਭੀ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਯੂਕੇ ਭੇਜੋ ਬੈਠ ਕੇ ਘੁੱਟ ਐਵੇਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਬਣਨੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਯੂਕੇ ਭੇਜੋ ਉੱਥੇ ਤੇ ਫਿਰ ਇਦਾਂ ਦੇ ਹੀ ਕੰਮ ਨੇ ਯੂਕੇ ਤੈਨੂੰ ਪੜਨ ਵਾਸਤੇ ਭੇਜਿਆ ਸੀ ਕਿ ਤੈਨੂੰ ਨਵੀਂ ਮਾਂ ਬਣਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਭੇਜਿਆ ਸੀ ਉਹ ਬਸ ਹੁਣ ਇੱਕ ਪਸੰਦ ਆ ਗਈ ਤੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂ ਇੱਥੇ ਚੱਲ ਦੱਸ ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਅੱਗੇ ਕੁਝ ਹੀ ਲੱਭੀ ਹੋ ਕੋਈ ਸੋਹਣੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਨਹੀਂ ਉਹ ਤੇ ਬੜੀ ਸੋਹਣੀ ਹੈ ਤੈਨੂੰ ਕਿੰਨਾ ਪਸੰਦ ਕਰ ਲਿਆ ਫਿਕਰ ਦੇਖੀ ਮੈਂ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ 2.5 ਨੰਬਰ ਤੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਆ ਮੈਂ ਕਰੋਨਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਮਾਸਕ ਪਾਇਆ ਸੀਗਾ ਅੱਛਾ ਮਾਸਕ ਚ ਪਸੰਦ ਕਰ ਲਿਆ ਉਹਨੇ ਤੈਨੂੰ ਉਹ ਬਸ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਮਾਸਕ ਲਾ ਕੇ ਨਹੀਂ ਖਾਇਆ ਬਸ ਫਿਰ ਮੈਂ ਖਾਈ ਨਾ ਸ਼ਾਦੀ ਟੁੱਟ ਜਾਊਗੀ ਖੇਤੀ ਜਿਹੜੀ ਤਲਾਕਾ ਵਾਲਾ ਉਹ ਕੀ ਨਾਮ ਯੰਮੀ ਨੂੰ ਕਦੇ ਬੁਲਾਵਾਂ ਆਪੂ ਨੂੰ ਪੁੱਛੋ ਜੀ ਅੰਮੀ ਨੂੰ ਬੁਲਾਉਣੀ डांस के लिए आके गए खा लेना यार चलो ठीक है 1 मिनट ये तरफ फ्री हो जाए खा के उसके बाद करते हैं थोड़ा जे म्यूजिक मुझे दे पंजाबी टच I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race, every move was on the page, but I didn't like that. पंजाबी